स्टार निशानेबाज मनु भाकर ने भोपाल में चल रहे आईएसएसएफ शूटिंग वर्ल्ड कप में ब्रॉन्ज मेडल जीता है। 21 साल की मनु ने 2 साल और करीब आधा दर्जन वर्ल्ड कप के बाद कोई मेडल जीता है। मनु ने 25 मीटर पिस्टल वुमेन इवेंट के फाइनल में उन्होंने आखिरी सीरीज में बेहतरीन निशाने लगाकर ब्रॉन्ज हासिल किया है। अब तक भारत की झोली में 1 गोल्ड, 1 सिल्वर और 4 ब्रॉन्ज आ चुके हैं। दोस्तों, मनु भाकर के लिए एक लाइक तो बनती है। जय श्री राम।